गाइस, एक बार फिर से उपस्थित है नई वीडियो नई अपडेट के साथ। आज हम लोग बात करना है वाले हैं बेल्ट्रॉन के बारे में, क्योंकि बेल्ट्रॉन के टाइपिंग टेस्ट के बारे में एक वायरल न्यूज निकल के आ रही है व्हाट्सएप की तरफ से। उसी के बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आज भी मैं बोलूँगा, मेरे चैनल एस टेक को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें। तो चलिए न्यूज की ओर बढ़ते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे व्हाट्सएप पर एक फेक न्यूज वायरल हो रहा है, जिसकी पुष्टि हम लोग करने वाले हैं। क्योंकि ये फेक है क्या है, देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड। यहाँ पे बताया जा रहा है बेल्ट्रॉन के विज्ञापन 17/54/8/3/19 का, ठीक है। ये बताया जा रहा है इसमें बेल्ट्रॉन की ये जो टाइपिंग टेस्ट होने वाली है, इसमें टाइपिंग परीक्षा बताया जा रहा है 18, 19, 20 से 21 फरवरी को होने वाली है। और इसमें ये परीक्षा 10 मिनट की होगी, ये बताया जा रहा है। इसमें ये कन्फर्म कर दिया गया है इसमें कि रजिस्ट्रेशन नंबर का उपयोग करके आप लोग 5/2/2020 को अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे फेक होने की एक महत्वपूर्ण वजह यहाँ पे ये दिखाई दे रही है, क्योंकि यहाँ पे ऑफिशियल तौर पे किसी का भी सिग्नेचर नहीं किया गया है। और ऑफिशियल साइट जो है बेल्ट्रॉन के, उस पर भी इसकी पुष्टि नहीं की गई है, नई नोटिफिकेशन उस पर दिखाया जा रहा है। क्योंकि ये वायरल न्यूज व्हाट्सएप पे निकल के आ रही है, इसकी पुष्टि हम लोग नहीं करते हैं कि रियल न्यूज है, क्योंकि फेक न्यूज है। यहाँ पे साइन किसी के प्राधिकारी का भी नहीं है। तो आप लोग तैयार रहिए, क्योंकि इसके आसपास ही आप लोगों की एग्जाम हो सकती है टाइपिंग टेस्ट की, जो आईओएस जोन में लिया जाएगा। तो बने रहिए वीडियो में और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग एस टेक।